कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज या सेट कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज या सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। तो यहाँ से आपको साउंड एंड वर्जन पे क्लिक करना है। साउंड एंड वर्जन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिंगटोन का। आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। जो भी रिंगटोन आपको सेट करनी है आप यहाँ पे कर सकते हैं इस तरह से। तो बहुत ही सिंपल है। इसी के अकॉर्डिंग आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज या सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।